किसी भी देश की सुरक्षा के दो स्तर होते हैं, पहला पुलिस और दूसरी सेना। जहां पुलिस की जिम्मेदारी देश की आंतरिक सुरक्षा की होती है, तो वहीं सेना की जिम्मेदारी बाहरी सुरक्षा की होती है, यानी कि बॉर्डर की सुरक्षा की। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में कुछ ऐसे भी देश हैं जिनके पास अपनी कोई सेना है ही नहीं। इनमें से कुछ देशों की सुरक्षा की जिम्मेदारी तो दूसरे देश उठाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस खास वीडियो में कौन से हैं आखिर वह देश जिनके पास खुद की सेना ही नहीं है, और सीमा पर ये सुरक्षा आखिर कैसे बढ़ाते हैं। दोस्तों, सबसे पहली सिटी है वेटिकन सिटी, जो दुनिया का सबसे छोटा देश है। उसके पास किसी तरह की कोई आर्मी या सेना नहीं है। यहां पहले नोबल गार्ड हुआ करते थे, लेकिन साल 1970 में इस संस्था को ध्वस्त कर दिया गया। इस देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी इतालवी सेना की है। जी हाँ, इतालवी सेना की जिम्मेदारी वेटिकन सिटी के लिए दी गई है। दोस्तों, मोनेको भी एक छोटा सा देश है, जहां 17वीं शताब्दी से ही किसी तरह की कोई सेना नहीं है। हालांकि यहां दो छोटी छोटी फौजी टुकड़ियां हैं, जिनमें से एक राजकुमार की सुरक्षा करती है और एक नागरिकों की। फ्रांस की सेना भी इसे सुरक्षा प्रदान करती है। वहीं मॉरिशियस एक बहुसांस्कृतिक देश है, यहां भी साल 1968 से ही किसी तरह की कोई सेना नहीं है। हालांकि यहां 10,000 पुलिसकर्मी मौजूद हैं, जो आंतरिक और बाहरी दोनों तरह की सुरक्षा की जिम्मेदारी संभालती हैं। दोस्तों, यूरोप के दूसरे सबसे बड़े द्वीप आइसलैंड में भी साल 1870 से कोई सेना मौजूद नहीं है। यह देश नाटो का सदस्य है और इसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी अमेरिका को दी गई है। वहीं मध्य अमेरिका के कैरिबियाई क्षेत्र में स्थित कोस्टा रिका में साल 1948 के बाद कोई सेना मौजूद नहीं है। 1948 में यहां भयंकर ग्रह युद्ध छिड़ गया था, जिसके बाद इस देश ने अपनी सेना समाप्त कर दी। यह देश बिना सेना के चलने वाले बड़े देशों में शुमार है। हालांकि यहां आंतरिक मामलों को सुलझाने के लिए पुलिस मौजूद रहती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ गिने चुने देश जिनके पास खुद की सेना मौजूद नहीं है, और ऐसे में यह दूसरे देशों से सुरक्षा मांगते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।